أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حاضرين الكرام اور میرے عزیز اسلامی بھائیوں اور بہنوں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے مختلف دروازے کھول رکھے ہیں۔ مختلف دروازوں سے مراد یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو انسانوں کو اس انداز میں پیدا کیا کہ ان سے غلطیاں واقع ہوتی ہیں، انسانوں میں معصوم صرف انبیاء کرام ہیں اور انبیاء کرام کے علاوہ بقیہ جتنے افراد ہیں سب اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے کہ سب کی کیفیت یہ ہے کہ ان سے غلطیاں بھی سرزد ہوتی ہیں اور اچھائیاں بھی ہوتی ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نفس انسانی کی تخلیق اسی انداز میں کی گئی ہے کہ انسان ہے تو انسان سے غلطی ہونی ہے، انسان ہے تو کہیں نہ کہیں اس سے رغش ہونی ہے، انسان ہے تو کہیں نہ کہیں اس سے خطا واقع ہونے والی ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے اپنے بندوں پہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو اس گناہ کے تعلق سے شعور عطا کرتا ہے، اس کے اندر احساس پیدا ہوتا ہے اور یہی احساس اسے ابھارتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب رجوع کرے اور اپنے گناہوں کی توبہ کرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے توبہ کے دروازے کو بھی کھلا رکھا ہے، جہاں پہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انداز میں پیدا کیا ہے کہ ان سے غلطیاں ہوتی ہیں، وہیں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے سامنے توبہ اور استغفار کے دروازے کو کھول رکھا ہے کہ غلطیاں ہونے کے بعد آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب توبہ کرے، اپنے گناہوں پہ ندامت کا اظہار کرے اور پھر اس کے بعد اللہ کے حضور جب توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتا ہے، اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، کہ جتنے بنو آدم ہیں جتنے انسان ہیں سب کی سب خطاکار ہیں، سب سے غلطیاں ہوتی ہیں اور بہترین غلطی کرنے والا شخص وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور توبہ کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں اگر ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں دو چیزیں بہت واضح نظر آتی ہیں۔ پہلی چیز تو یہ کہ بنو آدم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ خطا ہے، کل بنی آدم خطا۔ خطا کا مفہوم عربی زبان کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ بار بار غلطی کرنے والا۔ تو یہ نہ سوچیں کہ زندگی میں صرف ایک بار آپ سے غلطی ہوگی، نہیں، غلطیاں بار بار آپ سے ہو سکتی ہیں، لیکن سب سے بہترین غلطی کرنے والا شخص کون ہے؟ وخیر الخطائین التوابون۔ تواب کسی کہتے ہیں؟ تواب اسے کہتے ہیں جو بہت زیادہ توبہ کرتا ہے، بار بار توبہ کرتا ہے۔ تو اس سے ہمیں جو نتیجہ ملتا ہے وہ یہ کہ انسان سے غلطیاں بار بار ہوں گی، چاہے وہ مومن ہی کیوں نہ ہو، لیکن غلطیاں بار بار ہوں گی اور بار بار اسے توبہ کرنا ہے۔
जब ये दो चीज़ हमारे सामने आती हैं तो यहीं पे एक बात और सामने आती है कि किस तरीके से आदमी तौबा करे। यानी जाहिर सी बात है, तौबा तक हमें पहुंचना है तो किस अंदाज में हम तौबा तक पहुंच सकते हैं। यहाँ जो चीज़ हमें मालूम होती है वो ये कि हम अपने नफ्स का मुहासबा करें, अपना मुहासबा करें कि हमसे कहाँ कहाँ क्या क्या गलतियाँ सरजद होती हैं। और उसका दो फ़ायदा होगा। पहला फ़ायदा तो ये होगा कि हम जब अपने नफ्स का मुहासबा करेंगे, हमें गलतियाँ नज़र आएंगी, तो आगे हम उन गलतियों को छोड़ने की कोशिश करेंगे, ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कि दोबारा वो गलतियाँ हमसे ना हों। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि हम उन गलतियों पर निदामत का इज़हार करते हुए अल्लाह तबारक तआला के हुज़ूर तौबा करेंगे। तो एहतिसाब, खुद एहतिसाबी या मुहासबतुन नफ्स या ख़ुद का मुहासबा करना, ये इंसान के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम के अंदर हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वल्तन्ज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन वत्तक़ुल्लाह, कि ऐ ईमान वालों, हर शख्स से तुम में से ये देखे कि कल के लिए उसने क्या पेश किया है। कल यानी क़यामत के दिन के लिए, इसलिए कि असल में जो हिसाब होना है वो क़यामत के दिन हिसाब होना है। तो उस दिन के लिए इंसान ने क्या तैयारी की है, यानी क्या उसने आगे भेजा है, कल के लिए उसने क्या तैयारी की है। और देखने का हुक्म दिया है, वल्तन्ज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन, कि अपने नफ्स के, अपना हर शख्स से खुद मुहासबा करे, देखे कि उसने कल के लिए क्या पेश किया है। इंसान बैठेगा, बैठने के बाद वो गौर करे कि आज उसने कितनी अच्छाइयाँ की हैं, कितनी नेकियाँ की हैं और कितनी बुराइयाँ की हैं। जो अच्छाइयाँ हैं ये कल के लिए हमारी तैयारी हैं, जो बुराइयाँ हैं ये हमारे कल के लिए तैयारी नहीं है, बल्कि कल हमें उससे दोचार होना पड़ेगा। और उसका एक ही तरीक़ा है कि हम अपनी गलतियों पे अल्लाह तबारक तआला के हुजूर तौबा करेंगे तो हमारी वो गलतियाँ अल्लाह तबारक तआला अच्छाइयों में तब्दील कर देगा। इल्ला मन ताब व आमना व अमल अमलन सालिह फाउलाइक युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, जो लोग तौबा करते हैं और अपने ईमान में मज़ीद इजाफा करते हैं और नेक आमाल करते हैं, ऐसे लोगों के बुराइयों को अल्लाह तबारक तआला अच्छाइयों में तब्दील कर देता है, नेकियों में तब्दील कर देता है। तो हमारी बुराइयाँ अगर हम उनका गहराई से मुहासबा करें और अल्लाह तबारक तआला के हुजूर तौबा करें और मज़ीद नेक अमल की तरफ रागिब हों, तो हमारी ये बुराइयाँ कल क़यामत के दिन अच्छाइयों में तब्दील हो जाएगी। उससे पहले की आयत को अगर आप देखें तो बहुत ताज्जुब होगा कि अल्लाह तबारक तआला किन किन बुराइयों को अच्छाइयों में तब्दील कर देता है। उससे पहले की जो आयत है उसके अंदर जो बड़े बड़े गुनाह जिक्र किए गए हैं उनमें अल्लाह तबारक तआला के साथ शिर्क है, उनमें कत्ल नफ्स है, इंसान का किसी मुसलमान को कत्ल करना, उसमें जिना है। ये तीन बड़े बड़े गुनाह को जिक्र किया गया है। और उसके बाद अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया है कि जो शख्स तौबा करता है, नेक अमल करता है, ईमान ले आता है, अगर शिर्क में है तो ईमान लाता है और अगर ईमान में है तो अपने ईमान के अंदर मज़ीद इजाफा करता है, तो अल्लाह तबारक तआला ऐसे लोगों की बुराइयों को अच्छाइयों में तब्दील कर देता है। यानी आपने बुराई की है, अल्लाह तबारक तआला ने उसे अच्छाई बना के तौबा के बाद अच्छाइयों में डाल दिया है, आपके हसनात में डाल दिया है। तो ये कब वाक़ होगा? जब हम अपने नफ्स का मुहासबा करेंगे। नफ्स का मुहासबा का मतलब ये है कि हम अपने नफ्स से अपने अमल को देखेंगे कि आज हमने क्या क्या अमल किया है, तरीका क्या है। उसका तरीक़ा ये है कि आप शाम के वक्त बैठें, रात के वक्त बैठें और बैठने के बाद आप देखें कि आज पूरे दिन आपने कितनी नेकियाँ की हैं, आज पूरे दिन में आपने कितनी बुराइयाँ की।
हिसाब किस तरीके से शुरू किया जाएगा। सबसे पहले आप ये हिसाब शुरू करें कि जो फराइज आपके ऊपर हैं, आपने उन फराइज को अदा किया है या नहीं। मिसाल के तौर पे नमाज है, आपने 5 वक्त की नमाजें अदा की हैं या नहीं की हैं, इसका पहले हिसाब कीजिए। उसके बाद फिर आप हिसाब करें जो अहम चीज़ें हैं उसको मुकदम किया जाएगा। नमाज सबसे ज़्यादा अहम है वाजिबात में, तो पहले फ़राइज़ को देखिए कि आप फ़राइज़ को अदा किया आपने या नहीं किया। वालदैन की इताअत आप पे वाजिब है, आज आपने वालदैन की इताअत की या नहीं की। उसके बाद आप देखें जब फ़राइज़ का मामला ख़त्म हो जाता है, सारे वाजिबात पे आप नज़र दौड़ा लेते हैं और उसमें आपने क्या किया क्या नहीं किया, ये दोनों चीज़ों का आप हिसाब अपने सामने रखते हैं, तो उसके बाद उन चीज़ों की तरफ आइए जिससे अल्लाह तआला ने मना किया है। जो मनहियात हैं, जिन जो ममनुआत हैं, जो शरीयत में हराम हैं, उनकी तरफ आइए और सुबह से लेकर शाम तक का पूरे दिन का आप मुहासबा करें कि आपने आज किन किन हराम कामों का इर्तिकाब किया है। जिसे आप छोटा समझते हैं उसे भी लिखिए, जिसे आप बड़ा समझते हैं उसे भी लिखिए, उन सारी चीज़ों को दर्ज कीजिए, यहाँ तक कि आपने आज किसको बुरा भला कहा है वो भी नोट कीजिए, आज आपने किसकी बुराई की है वो भी नोट कीजिए, आज आपने किसकी गीबत की है उसे भी नोट कीजिए, आज आपने कितनी बार कितने लोगों से झूठ बोला है वो भी नोट कीजिए। हर वो हराम चीज़ जो शरीयत के अंदर हराम करार दी गई है उसे नोट करते जाइए और फिर उसके बाद जोड़िए कि आपने कितने गुनाह का इर्तिकाब किया है। जो फ़राइज़ छूटे हुए हैं उनको पहली फुर्सत में अदा कीजिए। जो हुकूक़ में किसी की हक तलफी हुई है, वालदेन की इताअत में कमी हुई है, तो वालदेन से माफ़ी तलब कीजिए। और मनहियात में जब अगर हमने मनहियात का इर्तिकाब किया है या वाजिबात ऐसे छूटे हुए हैं कि दोबारा हम उन्हें नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमारी ज़िम्मेदारी आती है कि हम जिन हुकूक़ की अदायगी नहीं कर सके हैं, चाहे वो अल्लाह तबारक तआला का हक हो या इंसान का हक है या जिन गुनाहों का हमने इर्तिकाब किया है, अब बैठ के उन गुनाहों के लिए अल्लाह तबारक तआला से माफ़ी तलब करें। अल्लाह तबारक तआला ने रात इसीलिए बनाई है कि रात में इंसान अल्लाह तबारक तआला के हुजूर खड़ा हो और अपनी कोताहियों की तकमील करे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अव्वल मा युहासब अलैहिल अब्द यौम अल-क़ियामा अस-सलाह, कि सबसे पहले क़यामत के दिन जिस चीज़ का हिसाब लिया जाएगा वो नमाज है। रब्बे ताला कहेगा कि देखो मेरे बंदे ने फरीज़े को अदा किया है या नहीं किया है, अगर उसका फरीज़ा मुकम्मल है, मुकम्मल तौर पे उसने अच्छी तरीके से नमाज को अदा किया है तो ठीक है, लेकिन अगर उसके अंदर किसी भी किस्म की कमी है तो देखो क्या उसके पास कुछ नफले नमाजें मौजूद हैं, तो नफले को लेकर पहले फ़र्द को मुकम्मल करो ताकि उसका फ़र्द मुकम्मल हो जाए, तो आपकी नफले नमाजों से लेकर फ़र्द मुकम्मल की जाएंगी। और यही मामला हर फ़र्द चीज़ का होगा जिसमें फ़र्द है और नफल है, फ़र्द है या सुन्नत है, तो फ़र्द के अंदर अगर कोताही है तो उससे सुन्नतों से तकमील की जाएगी। इस तरीके से रब्बे ताला क़यामत के दिन मामला करेगा। आप उस दिन का इंतज़ार क्यों करते हैं जिसकी आपके फ़राइज के अंदर कोताही है तो आपकी सुन्नतों से उसे पूरा किया जाए और आपकी सुन्नतें ख़त्म हो जाए। अल्लाह तआला ने रात बनाई है, दिन के अंदर जो नमाज़ें आप अदा करते हैं उन नमाज़ों का भी हिसाब कीजिए कि आप फ़र्ज नमाज में खड़े थे और आपने जहर की 4 रकात पढ़ी, 2 रकात में आप कहाँ कहाँ घूम रहे थे और जहन कहाँ भटका हुआ था, तो इसका मतलब ये कि 2 रकातें की नमाज में आपकी कमी है। इस तरीके से अपना हिसाब कीजिए कि नमाज में हम खड़े थे तो हमें नमाज का कितना हिस्सा हमें मिला और कितने हिस्से में हम ज़हनी तौर पे कहीं और गाफिल थे। जहाँ हम गाफिल थे वो हमारी नमाज नहीं थी, वो हमारी नमाज की कमी है,
जो क़यामत के दिन हमारी सुन्नतों से मुकम्मल की जाएगी, हमारे नवाफिस से मुकम्मल की जाएगी। तो इस तरीके से तो आपकी जो सुन्नतें हैं वो सुन्नतें सब की सब ख़त्म हो जाएंगी, नवाफिल ख़त्म हो जाएंगे। तो उस दिन का इंतज़ार मत कीजिए, आज खुद खड़े होइए रब्बे ताला के सामने, रात के वक्त आप तहज्जुद पढ़िए और इस तरीके से अपने फ़राइज़ को मुकम्मल करने की मुकम्मल कोशिश कीजिए। बल्कि जो सुन्नतें हैं वो सुन्नतें आपकी बशी रहें, नवाफिल भी आपके ज़ायद हों, ये आपके फरीदे की तकमील हो जाएगी जब आप अपना मुहासबा करेंगे। इसी मुहासबे के साथ साथ आप जब गुनाहों का मुहासबा करते हैं तो आपने गुनाहों का इर्तिकाब तो कर लिया, दिन गुजर गए, गिबत हो चुकी, दूसरों के साथ झूठ का मामला हो चुका, आपने झूठ बोल दिया, सारी चीज़ें हो चुकी। जो हुकूक ऐसे हैं कि आप माफ़ी तलब कर सकते हैं तो दूसरे दिन उससे माफ़ी तलब करें, लेकिन माफ़ी के साथ साथ अल्लाह की हुजूर तौबा करें। जो भी गुनाह हैं उन गुनाहों से अल्लाह तबारक तआला की हुजूर तौबा करें, और तौबा के लिए रब्बे ताला रात के आखिरी पहर आसमान दुनिया तक नुज़ूल करता है और कहता है कि क्या कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला है तो मैं इसके गुनाहों को बख्श दूँ। रब्बे ताला आवाज़ लगाता है, ज़रूरत हमें है लेकिन रब्बे ताला की रहमत इतनी वसी है कि वो खुद आवाज़ लगाकर बंदों को पुकारता है कि क्या कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला है, कोई किसी ने गुनाह किया है और वो मेरे हुजूर तौबा करने वाला है तो तौबा करे, मैं कबूल करने वाला हूँ उसकी तौबा को। वही नहीं बल्कि अगर कोई मज़ीद कुछ मांगना चाहता है तो रब्बे ताला कहता है अल-मिंसा इन होती, क्या कोई मांगने वाला है तो मांगे, मैं उसे देने वाला हूँ। आज हम कितने परेशान रहते हैं और हमें कितनी चीज़ों की ज़रूरत पेश आती है, कारोबार के अंदर, औलाद के ताल्लुक से, घरेलू मामलात के ताल्लुक से और दीगर चीज़ों में कितना परेशान रहते हैं और हम सोचते हैं कि काश कोई मदद कर देता। हम इंतज़ार में रहते हैं इंसानों की, काश कोई मदद कर देता तो मेरा ये काम हो जाता, जबकि मदद के सारे दरवाजे रब्बे ताला के सामने मौजूद हैं, रब्बे ताला ने सारे दरवाजे खोल रखे हैं। आप चाहें तो आराम से मांग सकते हैं, हल मिन साइरिन, कोई मांगने वाला है। ये नहीं कहा कि आपको सिर्फ मग़फ़िरत मिलेगी नहीं और कुछ मिलने वाला नहीं है, नहीं, आपको कुछ भी ज़रूरत है दुनिया के ताल्लुक से, आखिरत के ताल्लुक से, जो भी आपकी ज़रूरतें हैं उन सारी ज़रूरतों को आप रब के सामने पेश कीजिए। रब्बे ताला खुद कहता है कि मांगो तो मैं दूंगा, सिर्फ मांगने की ज़रूरत है, अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करने की ज़रूरत है। रब्बे ताला कहता है कि कोई है जो आए आके अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करे तो मैं उसे बख्श दूंगा। और रब का वादा कभी भी झूठा नहीं होता, इन्नहु ला युख्लिफुल मीआद, रब्बे ताला कभी अपने वादे को नहीं तोड़ता है। आप दुआ कीजिए, रब्बे ताला ने दुआ की कबूलियत का आपसे वादा किया है तो रब्बे ताला कबूल करेगा। आप मग़फ़िरत तलब कीजिए, चाहे कितने ही गुनहगार क्यों ना हो, अगर आप दिल से अल्लाह के हुजूर तौबा करते हैं, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करते हैं तो अल्लाह तबारक तआला बख्श देगा। और ये वक्त ऐसा वक्त है जिस वक्त में कोई भी नहीं जानता है कि आप रब के सामने खड़े हैं, कोई नहीं देख रहा है आपको, आप हैं, आपका रब है। खड़े होइए, नमाज़ें पढ़िए, हाथ उठाइए, अल्लाह से दुआ कीजिए और अपनी सारी गलतियां जो आपके सामने पूरे दिन में आई हुई हैं रब के सामने पेश कर दीजिए, रब के सामने पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कथीरा वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंत फ़ग़फिर ली मग़फ़िरतन मिन इंदिका वरहमनी। कितनी प्यारी दुआ है जो हम नमाज से पढ़ते हैं लेकिन हम उससे गाफिल रहते हैं। ऐ अल्लाह, मैंने अपने नफ्स पे बहुत ज़्यादा ज़ुल्म किया है और तेरे सिवा कोई गुनाहों को माफ़ करने वाला नहीं है, तो अपनी जानिब से मुझे मग़फ़िरत अता कर और मुझ पर रहम फरमा, तो ही बख्शने वाला रहम करने वाला है। ये वो दुआ है जो हम नमाज में नमाज में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई है। और ये दुआ अगर बंदा इस रात रब्बे ताला के सामने हाथ उठाकर करता है तो इसके अंदर कितना दर्द छुपा हुआ है,
एक बंदे के लिए, और रब ताला को ये दुआ कितनी पसंद है कि रब ताला ने उसे नमाज के अंदर रखी है, तो जाहिर सी बात है गुनाहें माफ हो जाएंगी। लेकिन गुनाह माफ करने के लिए जब तक हम अपने गुनाह का एहसास नहीं करेंगे तब तक हम पेश नहीं कर सकते। जब हमें मालूम ही नहीं होगा कि हमसे गुनाह हुआ है, जब हमें शुऊर ही नहीं होगा कि हमसे गुनाह हो रहा है, तो हम रब के सामने कैसे खड़े होंगे, अपने गुनाहों की मगफिरत तलब करेंगे। तो सबसे पहले हमारे अंदर शुऊर पैदा होना चाहिए कि शुऊर हो कि हम गुनाह कर रहे हैं। इसीलिए कुरान करीम के अंदर ऐसे नफ्स को जो गुनाहों पे मलामत करती है उसका खास तौर पे अल्लाह ने जिक्र किया है, कसम खाई है, वला उक्सिमु बिन्नफ्स लवामा। रब्बे तारा कसम खाता है नफ्स लवामा की। नफ्स लवामा कौन है? जो अपने नफ्स को मलामत करती है। यानी गुनाह आदमी करता है तो गुनाह करने के बाद उसका नफ्स उसे मलामत करता है कि अरे तुमने गुनाह किया, तुमने गुनाह किया, तुमने गुनाह किया, तुम्हें शर्म नहीं आई। दिल मलामत करता है, नफ्स के अंदर नदामत पाई जाती है, तो ये नफ्स लवामा है। और ये नफ्स लवामा कब बनता है? जब बंदा अपना मुहासबा करता है। मुहासबा किस तरीके से होता है? मुहासबे की शक्ल ये है कि एक तो आप रात में बैठ के पूरे दिन का मुहासबा कर लेते हैं, दूसरी शक्ल ये है कि जब आपसे गुनाह होता है उसी वक्त आपका नफ्स आपको मलामत करे। तो इसका मतलब ये कि आपने फौरी तौर पे अपने नफ्स का मुहासबा किया है। जब भी कोई गुनाह आपसे सजद होता है उसी वक्त आप अपने नफ्स का मुहासबा करें, उसी वक्त आपका नफ्स आपको मलामत करे उस गुनाह के होने के बाद, तो यहाँ पे आपने अपने नफ्स को नफ्स लवामा बनाया है। अगर नफ्स लवामा है तो मगफिरत तलब करने की उम्मीद आपके दिल के अंदर है। नफ्स लवामा है, आपको मलामत कर रहा है, तब आप रब ताला के सामने खड़े होकर, रब ताला के सामने हाथ फैलाकर अल्लाह तआला से अपने गुनाहों की मगफिरत तलब कर सकते हैं। लेकिन आप गुनाह करते हैं और आपको गुनाह का शुऊर नहीं है, मालूम है कि ये गुनाह है लेकिन एहसास मिट चुका है, तो यहां आपका नफ्स लवामा नहीं रहा, ये मुर्दा नफ्स हो रहा है आपका। अगर आप कोई गुनाह कर रहे हैं और गुनाह के बाद आपको एहसास नहीं है कि मैंने गुनाह किया है, मालूम है लेकिन एहसास नहीं है, एहसास का मतलब ये कि आपको कोई नदामत नहीं है अपने गुनाह पे, आपका नफ्स आपको मलामत नहीं कर रहा है, तो ये दिल आपका मुर्दा हो रहा है, इस दिल में जंग लग रहा है, इसको साफ करने की जरूरत है। अगर आपने साफ नहीं किया तो तौबा की तौफीक नहीं मिलने वाली है। इसी के ऐसे ही दिलों पे अल्लाह तआला मुहर लगा देता है, फिर उन्हें तौबा की तौफीक नहीं होती है। इसलिए जब भी किसी गुनाह का इर्तिकाब हो तो अपने नफ्स के अंदर शुऊर पैदा करें, नदामत पैदा करें कि हाँ ये गुनाह मुझसे हुआ है। तबीयत के अंदर बेचैनी होनी चाहिए। जब तक गुनाह के बाद तबीयत में बेचैनी ना हो, आप मुतमईन हैं, तो इसका मतलब ये कि आपको शुऊर नहीं है, एहसास नहीं है कि आपने कितना बड़ा गुनाह किया है। और जब तक गुनाह का एहसास नहीं होगा तौबा की तौफीक नहीं मिलने वाली है। इसीलिए मुहासबा गुनाह करने के बाद भी किया जाता है, और उससे बेहतर ये है कि गुनाह करने से पहले ही मुहासबा किया जाए। नफ्स का मुहासबा गुनाह करने से पहले कैसे करेंगे? आप किसी काम को अंजाम देने जा रहे हैं, कोई भी काम आप करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप सोचें कि ये काम मैं कर सकूंगा या नहीं कर सकूंगा, कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं। अगर नहीं कर सकते हैं तो उसे छोड़िए, मामला ही खत्म हो जाता है। लेकिन अगर कर सकते हैं तो उसके बाद आप देखिए कि ये काम का करना बेहतर है या छोड़ देना बेहतर है, दोनों का आप मुआवजा करें। यानी शरीयत की रूह से इसका करना अच्छा है या छोड़ना अच्छा है? अगर छोड़ना अच्छा है तो छोड़ दीजिए, मामला ख़त्म हो जाता है। लेकिन आपको अगर ये लगता है कि इसका करना अच्छा है, तो उसके बाद फिर आप सोचिए कि मैं इस काम को किस लिए कर रहा हूँ? क्या मैं इस काम को अल्लाह तबारक तआला की रजामंदी के लिए कर रहा हूँ,
या फिर मैं लोगों के दरमियान मशहूर होने के लिए कि लोग कहें कि फलां शख्स बड़ा अच्छा काम कर रहा है, शोहरत पाने के लिए रिया के तौर पे कर रहा हूं। तो अगर शोहरत पाने के लिए है तो उस काम को छोड़ दीजिए, उस काम का जायज या वाजिब है फिर भी अच्छा नहीं है, इसलिए कि इखलास नहीं है। और ऐसा अगर अमल आप करते हैं जिसके अंदर आप को शोहरत चाहिए, नाम चाहिए, तो ये रियाकारी है और ये अमल आपके लिए वबाले जान है। अब अगर आपको ये लगता है कि मैं इस काम को अल्लाह की रजामंदी के लिए करना चाहता हूं तो फिर आप उस काम को कीजिए। तो किसी भी काम को अंजाम देने से पहले ये पूरी तरतीब आप सामने रखिए। तो आपने उस काम के ताल्लुक से कोई गलती नहीं की, आपका मुकम्मल काम इंतहाई कामयाब होगा और अल्लाह तबारक तआला के यहाँ वो काम मकबूल होगा। यहीं पे आप देख सकते हैं कि अच्छा काम है या बुरा काम है। बुरा काम है तो पहले ही फुर्सत में उसे छोड़ देना है, फिर बाद में उसके हिसाब करने की ज़रूरत आपको पेश आएगी ही नहीं। लेकिन अच्छा काम है तो अच्छे काम के अंदर अच्छी नीयत का पाया जाना ज़रूरी है, और अगर अच्छे काम में अच्छी नीयत नहीं पाई जाती है तो इसका दूसरा मतलब ये हुआ कि आप रिया के तौर पे कर रहे हैं और ये रियाकारी आपको हलाकत में ले जाने वाली है, तो उसके करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। तो नफ्स का मुहासबा इस अंदाज में कीजिए कि किसी भी काम को करने से पहले ही ये तमाम तरतीबात को आप देखें। अगर आप अल्लाह की रज़ा के लिए करना चाहते हैं तो कीजिए, और अगर अल्लाह की रज़ा नहीं है इसके अंदर या नेक काम नहीं है तो उसे छोड़ दिया जाए। बुराइयों को करने से पहले भी उसके अंजाम पे हम नज़र डालें कि अगर हमने इस बुराई के काम को अंजाम दिया तो फिर हमारा अंजाम क्या होगा। और ये नफ्स का मुहासबा किसी भी काम को करने से पहले है। किसी भी बुराई के काम करने का आप इरादा करते हैं तो उसके बारे में पहले सोचिए कि इसका अंजाम क्या है। सिर्फ एक मिसाल जिक्र करूंगा कि अगर आप मिसाल के तौर पे बैंक से लोन लेना चाहते हैं अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए, तो आप सोचिए यहाँ पे कि आपका बैंक से कर्ज लेना, लोन लेना, ये हराम काम है। पहले ही देखेंगे कि हलाल है या हराम है, तो हराम है। उसके नताइज पे गौर कीजिए कि हराम, इस हराम काम के नताइज क्या हैं दुनिया के अंदर और क्या नताइज हैं आखिरत के अंदर, क्या क्या वईदें इसके ताल्लुक से आई हुई हैं। यहाँ अगर इन वईदों को आप पढ़ेंगे तो आपका नफ्स खुद आपको रोक देगा, आपका नफ्स आपको रोकेगा, तो आप उस काम से बाज आ गए और ये खुद अपने आप को बचा लेना है, अपना मुहासबा कर लेना है। लेकिन अगर आप उसमें वाकई हैं तो वहाँ मुहासबा आप अपना भी कीजिए। काम करने के बाद जो मुहासबा है वो यही कि आपको फौरी तौर से इस काम को रोकना है, उसके बाद मगफिरत है, उसके बाद मगफिरत तलब करना है। इसलिए कि तौबा की सबसे पहली शर्त यही है कि जिस गुनाह में बंदा है उस गुनाह से मुकम्मल तौर पर बाहर निकल आए, जिस गुनाह को अंजाम दे रहा है उस गुनाह से अपने आप को बाहर निकाल ले। ये तौबा की शर्तों में से सबसे पहली शर्त है। तो अगर कोई शख्स सूद में मुलव्वस है तो सबसे पहले अपने आप को सूद से निकाले, उसके बाद ही अल्लाह के हुजूर तौबा करे, अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों की मगफरत तलब करे। ये नहीं कि बंदा गुनाह के अंदर है और गुनाह में रह रहा है और फिर उस अल्लाह तबारक तआला से मगफरत तलब कर रहा है और कह रहा है कि मैं अल्लाह से तौबा तलब करता हूँ। नहीं, तौबा की जो शर्तें हैं वो तो पाई जानी चाहिए, उसके बगैर तो आपकी तौबा ही नहीं होगी। तो वो शर्तें पाई जानी ज़रूरी हैं। और उसके अंदर भी मुहासबा जब किया जाता है इंसान का, इंसान जब अपना मुहासबा करे तो हमेशा कोशिश ये करे कि नेकियों में इजाफा करे, अल्लाह तबारक तआला की इताअत के कामों को ज़्यादा अंजाम दे, और जो चीज़ें अल्लाह तबारक तआला से करीब करती हैं उन चीज़ों को अंजाम देने की कोशिश करें, ताकि अगर कहीं उससे मुहासबे के अंदर भी गलती होती है तो ये नेकियां उसकी क़यामत के दिन उसकी बुराइयों पे भारी हो जाएं। इसलिए कि जिसके जो पढ़ने में बुराइयां जिसके भारी हो जाएंगी उसके लिए हलाकत है, जिसके अच्छाइयों का पढ़ना भारी हो जाएगा उसके लिए कामयाबी है। अब इसका फ़ायदा क्या होता है? अगर आदमी खुद का मुहासबा करता है
तो इसके फ़ायदे क्या हासिल होते हैं? सबसे पहला फ़ायदा उसको ख़ुद हासिल होता है कि वह अच्छाइयों की तरफ रागिब होता है और बुराइयों से अपने आप को दूर रखता है। जब मसीह मुहासबा करता है तो उसे मालूम होता है कि क्या क्या अल्लाह तबारक तआला के हुकूक उसके ऊपर हैं, अल्लाह के हक को पहचानता है, और जब अल्लाह के हक को पहचानता है तो उसकी ईमान में इजाफा होता है और ईमान के साथ साथ उसके आमाल में भी इजाफा होता है। आदमी जब मुहासबा करता है तो उसे मालूम होता है कि लोगों के हुकूक उसके ऊपर क्या हैं, जबकि उससे पहले उन चीज़ों से गाफिल रहता है। वालदैन के हुकूक क्या हैं, पड़ोसी के हुकूक क्या हैं, भाई के हुकूक क्या हैं, बेटे के हुकूक क्या हैं, ये सारी चीज़ें से मालूम पड़ती है कि आज मैंने किसका हक अदा किया, किसका हक अदा नहीं किया। तो जब एक एक शख्स के हुकूक पे नज़र डालता है तो उसे लोगों के हुकूक का इल्म भी होता है। अब अगर आप मिसाल के तौर पर आज मुहासबा करने बैठते हैं तो आपको मालूम होगा कि आप पर आपके बेटे का भी हक है, आपने उस हक को अदा किया, बेटी का भी हक है, बीवी का भी हक है, बाप का भी हक है, माँ का भी हक है। तो हम सिर्फ जब बात करते हैं तो वालदेन के हुकूक को जानते हैं, पड़ोसी के हुकूक को जानते हैं, लेकिन बेटों के ताल्लुक से गाफिल हो जाते हैं, बीवी के ताल्लुक से गाफिल हो जाते हैं। तो ये हुकूक जब हमें मुहासबा करेंगे तो हमें इन हुकूक का पता चलेगा। ऐसे ही सफ़र में हैं तो सफ़र के जो साथी हैं उनके हुकूक क्या हैं, तो ये सारी चीज़ें कम मालूम होंगी जब अपने नफ्स का मुहासबा करेंगे हर दिन और हर हालत में। तो हमें लोगों के हुकूक, अल्लाह के हुकूक के साथ साथ लोगों के हुकूक के कायम भी होगा। हम जब अपना मुहासबा करेंगे तो हमें अपने ऐब नज़र आएंगे। जिस तरीके से आप शीशे के सामने खड़े हो जाते हैं, आईने के सामने, तो आपके बदन पे कितने धब्बे हैं, आपके बदन पे कितने गंदगियां लगी हुई हैं, वो आपको नज़र आती है। ऐसे ही जब आप मुहासबा करेंगे तो आपके अपने अयूब आपको नज़र आएंगे, जबकि मुहासबे से पहले हमें दूसरों के ऐब नज़र आते थे। अब जब अपने अयूब हमें नज़र आएंगे कि हमारे अंदर ये खामी है, ये खराबी है, ये ऐब है, तो दूसरे के ऐब हमारी निगाहों में कम नज़र आएंगे। हमें लगेगा कि हमारे अंदर खराबी ज़्यादा है, सामने वाले शख्स के अंदर खराबी कम है, इसी की उसकी हम दो तीन खराबियों को जानते हैं, लेकिन हर शख्स अपने नफ्स की खराबी को अच्छी तरीके से जानता है। तो आदमी अपने अयूब में लगा रहेगा, अपने अयूब को दुरुस्त करने की कोशिश करेगा और लोगों के अयूब से वो गाफिल हो जाएगा और यहाँ वो गीबत से मुकम्मल तौर पर बच जाएगा। इस तरीके से अगर मुहासबा किया जाता है तो हमें जो फ़ायदा हासिल होता है वो दुनिया के अंदर भी आखिरत के अंदर भी। दुनिया के अंदर फ़ायदा ये होगा कि हम सारे अफराद के हुकूक को अच्छी तरीके से अदा करें, हमारी ज़िंदगी पुरसकून होगी और लोगों की ज़िंदगियां भी पुरसकून होंगी, और हम अल्लाह तबारक तआला के हक को अच्छी तरीके से अदा कर सकेंगे। और आखिरत के अंदर भी हमारा फ़ायदा होगा कि हमारी नेकियां ज़्यादा होंगी, हमारी बुराइयां कम हो जाएंगी, हमारे तौबा ज़्यादा होंगे, हमारी गफलत कम हो जाएगी, और इंसान एक बेदार इंसान बन जाएगा जो अपने नफ्स का मुहासबा कर रहा है। इसीलिए हमेशा मुहासबा इस तरीके से किया जाए, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि इस तरीके से मुहासबा किया जाए कि जिस तरीके से एक के पार्टनर दूसरे पार्टनर का मुहासबा करता है, जब दो बिजनेस के अंदर दो पार्टनर हों तो किस तरीके से हिसाब आखिर में उन दोनों के दरमियान होता है, बैठ के एक एक चीज़ को चेक किया जाता है, इस तरीके से इंसान अपने नफ्स का मुहासबा करे। और इस तरीके से अगर मुहासबा करेगा तो जाहिर सी बात है सारी अच्छाइयाँ सारी बुराइयाँ उसके सामने आ जाएंगी और उसी के मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेगा कि बुराइयों से अपने आप को दूर रखे और अच्छाइयाँ करने की कोशिश करे और उनको मज़ीद बढ़ावा दे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हमारे अयूब की पर्दापोशी करे और जो ऐब हमारे अंदर पाए जाते हैं उन अयूब को हमें जानने की तौफीक दे ताकि हम उसकी इस्लाह कर सकें, और जो अच्छाइयाँ हमारे अंदर हैं अल्लाह तबारक तआला उन्हें मज़ीद बढ़ावा दे और मज़ीद अच्छाइयों की नेकियों की हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।